हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो लेक्चर में हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि आप यहाँ पे जो देख रहे हैं कि हमारी जो स्पाइनल कोड है कि ये जो हमारा पीठ का हिस्सा है ये उसको हाईलाइट किया गया है। कभी ऐसा होता है कि 30 प्लस एज के बाद या फिर 20 और 25 के आसपास हमारी जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर हो जाती है, हमें कैल्शियम की कमी हो जाती है। और उस कैल्शियम को कमी को कौन सी टैबलेट पूरी कर सकती है? तो मार्केट में बहुत सारी रेंज में अवेलेबल है और प्रोटीन पाउडर्स भी मिलते हैं, बहुत कुछ ऐसी ड्रिंक्स मिलती है। तो क्या वो हम ड्रिंक ले सकते हैं? उस ड्रिंक से हमारी बॉडी पे क्या असर होता है? तो उस ड्रिंक में बेसिकली इसमें होता है एडेड शुगर, जो कि एडेड शुगर जो है वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल रहता है। तो कुछ समय के बाद वो हमारी बॉडी में डायबिटीज़ की प्रॉब्लम भी कर सकता है। तो हमारी हड्डियों को हम नेचुरली मजबूत कैसे कर सकते हैं और 30 के प्लस भी हमारे बोन्स को कैसे हम ठीक कर सकते हैं? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कौन कौन सी हेल्थ प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले यहाँ पे है हमारी हड्डियाँ हैं, उसमें से कट कट की आवाज़ आ रही है जब भी आप चल रहे हो या फिर कुछ लिफ्टिंग कर रहे हो, उस दरमियान आपके नी में से कट कट की आवाज़ आना। हमारी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है जब भी आप एक्सरे पर आ रहे हो, तो आपके जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, डॉक्टर्स है, वो कहते हैं कि आपकी हड्डियों के बीच में गैप हो गई है। और ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होना, यानी कि हमारी बॉडी में से कैल्शियम जो है Ca+ जिसे हम कहते हैं, तो कैल्शियम जो है वो ख़त्म होने लगता है। तो हमारे जो यहाँ पे देख रहे हैं इसे कहते हैं कॉम्पैक्ट बोन। कॉम्पैक्ट यानी कि पूरा भरा हुआ है, और जब भी कैल्शियम की कमी हो जाती है तो ये जो बोन्स है वहाँ पे छेद होने लगते हैं, जिसको हम कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। देन जोड़ों और हड्डियों में उसके कारण आपको दर्द हो सकता है। हड्डियां अगर आपको मजबूत करनी है, और हड्डियों की समस्या है जिसमें आपको मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, जिंक, विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन, ऐसे विटामिन्स की भी कमजोरी हो गई है। तो ये सभी हेल्थ प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आज हम आपके लिए एक मेडिसिन लेके आए हैं। इस मेडिसिन का आज हम रिव्यू करेंगे, उसका नाम है सेलकाल 500। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम सेलकाल 500 के बारे में सीखेंगे कि डॉक्टर्स की नंबर 1 रिकमेंडेड कैल्शियम टैबलेट है ये। तो चलिए इसके बारे में आगे समझते हैं हम। तो यहाँ पे ये जो आप चैप्टर्स देख रहे हैं, ये जो सभी चैप्टर्स है उस पे आज का हमारा वीडियो लेक्चर रहेगा। तो आप लास्ट तक बने रहें। अगर आपको भी हड्डियाँ की प्रॉब्लम है, कट कट की आवाज़ आ रही है, डॉक्टर साहब को अलग अलग मेडिसिन सजेस्ट करते हैं, तो उस दरमियान कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए और सेलकाल हमारी बॉडी में किस रूप से हेल्पफुल रहती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा मेडिसिन रिव्यू लेक्चर, जिसमें हम सीखेंगे कि सेलकाल जो है वो बेसिकली एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है। हमारी बॉडी में कैल्शियम जो ख़त्म हो जाता है, ब्लड कैल्शियम, उसको रिप्रोड्यूस करने के लिए काम आता है। ब्रांड नेम इसका सेलकाल 500 है। बेसिकली ट्रीटमेंट ऑफ लो ब्लड कैल्शियम लेवल। इसका काम क्या है? हमारी जो ब्लड है, ब्लड कैपिलरीज है और हमारी ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है, उसमें कैल्शियम्स होते हैं। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं छोटे छोटे वाइट कलर के, वो है कैल्शियम्स। तो लो कैल्शियम की मात्रा हो जाती है, कैल्शियम ख़त्म होने लगता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका रेशियो यहाँ से बहुत कम हो गया है यहाँ पे। तो अगर लो ब्लड कैल्शियम है तो उस कंडीशन में आपको सेलकाल सजेस्ट करते हैं। इसे मैन्युफैक्चर टोरेंट फार्मास्यूटिकल कंपनी करती है। टोरेंट फार्मा एक हेल्थ केयर प्रोडक्ट बनाती है जिसका हेड ऑफिस है अहमदाबाद, गुजरात में। हड्डियों की प्रॉब्लम के अलावा दूसरी कौन सी प्रॉब्लम है जिसमें आपको दी जाती है ये मेडिसिन? अगर आपको अनीमिया हो गया है, रेस्पिरेटरी इलनेस है, ब्रेन स्पाइनल कोड डिसऑर्डर्स है, किडनी हार्ट डिजीज, स्किन प्रॉब्लम, हार्मोनल डिसऑर्डर, इम्यून सिस्टम वीक हो गई है, दिल की बीमारी है, तो बेसिकली सभी बीमारियों में आपको कैल्शियम की टैबलेट दी जाती है। उसके साथ विटामिन भी होता है। ये क्यों देते हैं? बिकॉज कुछ एज ऐसी होती है और उसके साथ साथ बॉडी में कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हो जाते हैं जिसके कारण हमारी बॉडी में से कैल्शियम की कमी हो जाती है। तो जितने भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर हैं वो सब
मेडिसिन कोर्स के साथ 30 के बाद और 25 के बाद वो कैल्शियम की मेडिसिन सजेस्ट करते ही हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किडनी की प्रॉब्लम में हार्मोनल अगर इम्बैलेंस हो गया है तो उस कंडीशन में दी जाती है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपको हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है और आपको हमारी ये जो बुक है डिजीज एंड ट्रीटमेंट वो चाहिए, तो उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी हमारा लेटेस्ट वर्जन आ चुका है 2024 अक्टूबर का, जो कि आपको मिलेगा 3rd एडिशन। तो उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है उससे आप डाउनलोड करके हमारी बुक को परचेज कर सकते हैं। उसके साथ साथ हम आपको एक और चीज़ बताना चाहते हैं कि हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे पीडीएफ बुक भी अवेलेबल है जिसकी प्राइस है ओनली 299। ये 299 आपको वन टाइम पेमेंट करना है। वन टाइम पेमेंट करने के बाद आपको लाइफ टाइम के लिए ये बुक देखने को मिलेगी। आप लाइफ टाइम फ्री में स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम उसका कोई रिचार्ज नहीं रहेगा, आप फर्स्ट टाइम रिचार्ज करके उसको पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं लेबल स्टडी के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अट्रैक्टिव एंड कलरफुल पैकेजिंग है। ब्लू कलर का, ग्रीन कलर का एंड वाइट कलर का पैकेजिंग है इसका। पैकेजिंग में आपको 15 टेबलेट मिल जाएगी। टोरेंट फार्मास्यूटिकल इसे बनाती है। इंडिया की नंबर 1 जो प्रोडक्ट है ये कैल्शियम की सेलकाल 500, ये सब डॉक्टर इसे रिकमेंडेड करते हैं। इसमें जो कंटेंट रहता है वो कैल्शियम एंड विटामिन D3 के सप्लीमेंट्स रहते हैं। तो 2 टेबलेट लेना है सुबह और शाम। तो ये जो है वो कैल्शियम की टेबलेट वो आपको इक्विवेलेंट रहते हैं 4 ग्लास ऑफ मिल्क, यानी कि 4 ग्लास के बराबर आपको 2 टेबलेट मिल जाएगी। अगर आप सुबह में 1 टेबलेट ले रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपने 2 ग्लास मिल्क बराबर कैल्शियम ले लिया है। अगर किसी को मिल्क अच्छा नहीं लगता है और मार्केट में जो बहुत सारी डिफरेंट प्रोडक्ट्स है जो ये स्टेट करते हैं कि इसमें भरपूर विटामिन्स है, भरपूर कैल्शियम है, तो उसमें कहीं ना कहीं एडेड शुगर भी होती है। तो एडेड शुगर को कट आउट करने के लिए आप ये जो कैल्शियम की टेबलेट है, विटामिन की टेबलेट है, वो आप ले सकते हैं और डॉक्टर भी इसे सजेस्ट करते हैं। ब्लिस्टर पैक में अवेलेबल रहता है और आपको 15 का पैक मिल जाता है। वर्किंग के बारे में सीखेंगे कि सेलकाल टैबलेट जो है वो न्यूट्रिशन सप्लीमेंट का कॉम्बिनेशन है, जो कि कौन सा न्यूट्रिशन है, विटामिन D3 एंड कैल्शियम। तो ये जो मेडिसिन है वो हमारी बॉडी में जो न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी होती है, जैसे कि कैल्शियम की कमी हो जाती है, विटामिन D3 की कमी हो जाती है, तो उसको पूरा करके काम करती है। तो हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन को अच्छे से प्रोवाइड करती है, जिसके कारण आपकी हड्डी में से कट आवाज़ नहीं आएगी, बोन्स कमज़ोर नहीं होंगे, जॉइंट्स पेन नहीं होगा। डोज इसका रहता है 1 टेबलेट पर डे, लेकिन कभी कभार पेशेंट को 2 टेबलेट पर डे भी दिया जाता है, यानी कि सुबह और शाम 2 टाइम लेने की होती है। डिपेंड ऑन इट्स कंडीशन, कैल्शियम लेवल कितना कम हो गया है उसके डोज पे वो डिपेंड करता है। खाना खाने के बाद लेना है, ओवरडोज नहीं लेना है और सेल्फ मेडिकेशन नहीं करेंगे। प्राइस इसकी लेटेस्ट 2024 की जो है वो आपको 144.3 ऑफ टोटल 15 टेबलेट्स की रहेगी। अगर आपको एक सिंगल टेबलेट चाहिए, यानी कि ये आपको एक ही टेबलेट चाहिए, तो उसके लिए आपको 9.62 अप्रोक्सीमेटली 10 रुपीज़ पे करने होंगे। साइड इफ़ेक्ट्स को देखें, जैसे कि बेसिक साइड इफ़ेक्ट है कॉन्स्टिपेशन, स्टमक अपसेट रहना, गैस एंड ब्लोटिंग रहना, नोजिया वॉमिटिंग हो जाना, माउथ में ड्राइनेस रहना, मेटालिक टेस्ट आ रहा है, हेडेक एंड डिजीनेस, ये कॉमन सी साइड इफ़ेक्ट्स रहती है, ये आपको हो सकती है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको अगेन एक छोटी सी एड ब्रेक लेके बताना चाहती हूँ कि आपको हमारी ये जो बुक है उसका मैंने डिटेल आगे भी एक छोटी सी एड ब्रेक में बता दिया है। तो ये बुक को परचेस करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है उससे भी आप परचेस कर सकते हैं। साथ ही में आप हमारी PDF बुक ले सकते हैं जिसकी प्राइस है 299। वो आपको लाइफ टाइम के लिए पे करना है, एक ही बार पे करें 299, लाइफ टाइम फ्री में आप पढ़ सकते हैं। तो ये बुक की प्राइस है 749 और आपको जो एडिशन मिलेगा वो 3rd एडिशन मिलेगा। 3rd एडिशन
ऑफ 2024 अक्टूबर। तो लेटेस्ट एडिशन आपको हम प्रोवाइड करेंगे, तो 7 से 10 दिन में आपको इसकी डिलीवरी मिल जाएगी। और भी जानकारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप हमारे दूसरी कोर्सेज भी ले सकते हैं जो कि मेरे मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, लर्न विद फाइजा। तो उसमें हेल्थ एंड मेडिसिन कोर्स एंड मेडिकल ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज कोर्स है। इसमें आप डिफरेंट मेडिसिन के बारे में सीख सकते हैं, और ये जो कोर्स है इसमें आप डिफरेंट डिजीज़ के बारे में सीख सकते हैं। उसके साथ ही उसकी ट्रीटमेंट अवेलेबल है, एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, जितने भी डिजीज़ अभी चल रहे हैं वो सभी डिजीज़ के बारे में आपको जानने को मिलेगा। इसका भी आपको 1 टाइम पेमेंट करना है, और कोर्स वैलिडिटी रहती है लाइफ टाइम। तो लाइफ टाइम आप हमारे साथ 1 टाइम पेमेंट के साथ स्टडी कर सकते हैं। वार्निंग के बारे में सीखेंगे, इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है। अगर आपको सैलकाल से एलर्जिक रिएक्शन है तो आपको ये मेडिसिन नहीं लेनी है। हाइपर कैल्सीमिया है, आपकी बॉडी में कैल्शियम भरपूर तरीके से भरा है, तो उस दरमियान भी नहीं लेना है। ऑस्टियोपोरोसिस की कंडीशन में, मेटालिक जो कैल्सिफिकेशन है, मेटास्टेटिक किडनी प्रॉब्लम, कैंसर, अंडरगोइंग सर्जरी, देन हाई विटामिन डी लेवल है आपका, तो उस कंडीशन में भी हम पेशेंट को ये मेडिसिन सजेस्ट नहीं करेंगे। तो हमें ये खास जो वार्निंग्स है वो ध्यान में रखनी है। क्या प्रेगनेंसी में ले सकते हैं? तो प्रेगनेंसी के दौरान ये सेफ मानी जाती है, बिकॉज इसमें न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स है। प्रेग्नेंट महिलाओं को कैल्शियम की, विटामिन्स की ज़रूरत होती है। बच्चे के हेल्थ के लिए भी ये अच्छी रहती है, इसलिए प्रेगनेंसी में सेफ है। ड्रग इंटरेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो सारे लिस्टेड ड्रग है, ये जो सारी मेडिसिन है, उस मेडिसिन के साथ, इस ड्रग के साथ हम सेलकाल पेशेंट को प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे। इसके साथ कुछ ना कुछ ड्रग इंटरेक्शंस हो सकती है, जिसके कारण पेशेंट को नोज़िया, वॉमिटिंग या फिर बॉडी में किसी भी तरह की मेजर सी साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है। तो ऐसे कॉम्बिनेशन में हम सजेस्ट नहीं करेंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। इस वीडियो को भी आप ज़रूर से देखें, इसमें भी आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी और साथ ही बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसे ही हमारे साथ सीखने के लिए हमारे चैनल को सपोर्ट करें, बेल आइकन को टर्न करें, और ऐसे ही हमें और हमारे साथ जुड़े रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।